ही बना। मेहनत कर पसीना बहा, रुकना और थकना है मन। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला। भाई वाह, जवाब नहीं आपकी मूंछों का। प्रेम भाई, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं फिर भी हमें मेहनत का फल ही नहीं मिल रहा। बच्चों, जिंदगी में मेहनत करते रहो, हो सकता है तुम्हें फल की जगह फलानी मिल जाए। तुम्हारे दिमाग में ना गोबर भरा हुआ है। तो इतनी देर से चार्ज क्यों रही है?